जैसे ही हमने बाइक को घर लाकर खड़ा किया तो उसमें जैसी आवाज आने लगी। लेकिन आपने कभी ये सोचा है कि ये आवाज कहाँ से आती है? क्या ये बाइक के लिए सही है भी या नहीं? आइए जानते हैं। बाइक के साइलेंसर में कैटालिटिक कन्वर्टर नाम का एक डिवाइस लगा होता है। जब बाइक चलती है तब ये गर्म होकर फैल जाता है, क्योंकि ये प्लेटिनियम और सीरियम जैसी धातु से बना होता है। फिर जैसे ही धीरे धीरे बाइक ठंडी होती है तो ये अपनी सामान्य शेप में आने लगता है, इसी टिक टिक की आवाज के साथ। दरअसल इस कैटालिटिक कन्वर्टर का काम होता है बाइक से निकलने वाली जहरीली गैसों को वातावरण में कम जहरीला करके छोड़ना। यानी ये बाइक से निकलने वाली पॉइजनस गैसों को फिल्टर करने का काम करता है। और ये कैटालिटिक कन्वर्टर गर्म इसलिए हो जाता है क्योंकि ईंधन के जलने से जो गर्म गैसें निकलती हैं, उनकी हीट को ये खुद एब्जॉर्ब कर लेता है और इन्वायरमेंट में इन्हें थोड़ा ठंडा करके भेजता है। वैसे इस टिक टिक की आवाज से बाइक को कोई खतरा नहीं है। आप ज्यादा सोचकर अपना बीपी ना हाई करें।